हाय दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है मूलचंद सैनी, एसलीपीएस वेलनेस कंपनी का डिस्ट्रीब्यूटर। स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे आयुर्वेदिक एडवाइस एडब्ल्यूपीएल के अंदर। और दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एसलीपीएस वेलनेस कंपनी का बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट, बहुत ही जबरदस्त प्रोडक्ट है। गजब का रिजल्ट आज इस प्रोडक्ट का लगातार लोगों को मिलता ही जा रहा है और इस बीमारी से बहुत सारे लोग ग्रसित हैं, परेशान हैं, इस बीमारी से जूझ रहे हैं। इस बीमारी का आज एक निचोड़ कह सकते हैं कि बीमारी को जड़ से खत्म करने वाला जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट है। दोस्तों, आज इसके बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। इस प्रोडक्ट का नाम है कफडो। जी हाँ दोस्तों, ये प्रोडक्ट है कफडो। इसका रिजल्ट आज एक एक हफ्ते के अंदर लोगों को मिल रहा है, यानी एक एक वीक के अंदर, डेढ़ महीने, दो महीने के अंदर लोगों को ये जो बीमारी है, इस बीमारी का अभी बताऊंगा आपको पूरा मैं। इसी बीमारी को आज लोगों को दो महीने के अंदर रिजल्ट मिल रहा है, यानी 3 महीने, 3.5 महीने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया, इस बीमारी की जड़ से खत्म हो सकती है, लोगों की हो रही है। डियर फ्रेंड, कफडो जैसे नाम से ही प्रतीत होता है, ये जो प्रोडक्ट है यानी कफ के अंदर काम करता है। हमारी चेस्ट के अंदर जो कफ जमा हो गया है, कांसी हो रही है और कांसी को बहुत लंबा टाइम हो चुका है, यानी 10-10 साल जो पुरानी कांसी लोगों को थी, 3-3 महीने, 4-4 महीने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से लोगों की कांसी ठीक है। अगर ताजा ही प्रॉब्लम हुई आप लोगों को, ताजा ही बीमारी है, तो 7 दिन के अंदर यानी 3 दिन डोज के अंदर इस प्रोडक्ट से कांसी का रिजल्ट लोगों को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि इस प्रोडक्ट है, इसके अंदर क्या क्या कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर है, कितनी मात्रा में है और इसकी MRP रेट क्या है। पहले सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। अभी मैं बता रहा हूँ आपको इसके अंदर क्या है। इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स वगैरह है वो सबसे पहला इसके अंदर एलोवेरा जूस, उसके बाद में वसा, अपमार, पीपली, तुलसी, सौंफ, मुलठी, नागरमोथा, लौंग, सोमलता, दालचीनी, उसके बाद में है कंटकरी, हनी और पुदीना साग। दोस्तों, ये इसके अंदर कफडो के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स वगैरह है, जड़ी बूटियों का इस्तेमाल इसके अंदर किया हुआ है। प्योर नेचुरल है, लिक्विड के अंदर ये प्रोडक्ट है। किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट इस प्रोडक्ट का नहीं है हमारे शरीर के अंदर, जो कहीं न कहीं है वो फायदा ही है। और इसकी जो मात्रा जो आती है वो आती है 200 ml, यानी कि सुबह शाम इसको लेते हैं आप तो बहुत ही कम मात्रा के अंदर इसको लेना पड़ता है, यानी सुबह और शाम। सुबह आपको इसको लेना है खाली पेट 5 ml और 5 ml उसके अंदर गुनगुना पानी आपको मिलाना है। इसके बाद में शाम को आपको लेना है, खाना खाने के बाद में जब सोने का टाइम होता है उस समय आप 5 ml के साथ में 5 ml ही उसके अंदर गुनगुना पानी आप मिलाइए, उसके बाद में आप लीजिए। कांसी आपको ज्यादा आ रही है तो आप दिन के अंदर 3 टाइम इसको ले सकते हैं, 5 ml सुबह, 5 ml शाम को, 5 ml दोपहर में। और जो MRP रेट है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, वो है 470 रुपए, यानी 470 रुपए। और बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है माय डियर फ्रेंड। कफ का और कांसी का रामबाण इलाज है, बहुत ही गजब का रिजल्ट इस प्रोडक्ट का है। और ये जो प्रोडक्ट है, अगर आप लोगों को चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर आपको मिल जाएंगे। अगर आप इस कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो आपको पता ही है कैसे आप मंगवाएं। अगर आप नए हैं, इस वीडियो को पहली बार आप लोग देख रहे हैं, तो आप मुझे सीधा कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं कोरियर आपके लिए करवा सकता हूँ और बाकी चीजें आप फोन करके मुझे सारी चीजें क्लियर आप लोग कर सकते हैं। तो ये था कफडो, यानी कांसी और कफ जमा हो गया है, कितनी पुरानी कांसी है उसके अंदर इस प्रोडक्ट को हम दे सकते हैं। किसको दे सकते हैं? इसको हम दे सकते हैं कि 1 साल से लेके और 1 साल से ऊपर में जितनी भी उम्र होती है, हर इंसान को इस प्रोडक्ट को हम इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो माय डियर फ्रेंड, ये हमारा आज का कफडो के बारे में जो इन्फॉर्मेशन ये थी। कैसे लगी आपको? आप लाइक करके मुझे बताइए, कमेंट करिए। और अभी नए आप इस चैनल पे हैं और इस प्रोडक्ट के बारे में, नए प्रोडक्ट की जानकारी मैं इस यूट्यूब चैनल पे देता रहता हूँ। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जो पास में घंटे का ऑप्शन दिया हुआ उसको आप दबा सकते हैं, प्रेस करिए। बाकी जैसे मैं कोई नया वीडियो इस प्रोडक्ट के बारे में बनाऊं, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास में पहुंचेगा। तो ये हमारी आज की इन्फॉर्मेशन थी। कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।